हेलो एवरीवन, स्वागत है मेरे यूट्यूब के छोटे से मिनी ब्लॉग में। मेरा नाम है शाया। आज संडे का दिन है तो देखिए मौसम कितना अच्छा हो रहा है और बारिश भी कितनी तेज़ हो रही है। आवाज़ तो आप सुन ही सकते हैं कितनी तेज़ी से हो रही है बारिश। आज हमारे गांव में भंडारा भी है और सत्यनारायण कथा है। और देहरादून का मौसम ऐसा है कि जब गर्मी ज़्यादा हो जाती है तो बारिश ज़रूर होती है। और देखिए अभी थोड़ी कम हो चुकी है तो जल्दी जल्दी तैयार हो जाते हैं हम। और देखिए आप, लगता है बारिश फिर तेज़ हो गई है। खेतों में पूरा पानी भर चुका है। और ये देखिए मेरे खेत में भी देखिए छोटा सा खेत है जिसमें मैंने थोड़ा कुछ सब्ज़ी लगाया था, उसमें भी पूरा पानी भर चुका है। मार्केट जाना था तो हम जाएंगे ज़रूर। अभी देखो कितना पानी है खेतों में। आज अपने बच्चों को भी लेने जाना था, मौसी के घर गए हुए हैं बच्चे। देखिए रास्ते में भी कोई नहीं दिखाई दे रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। बाय।